दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसी आवाज सुनी है जो कोई और नहीं सुन सकता? अमेरिका के न्यू मैक्सिको राज्य में एक छोटा सा शहर है टाओस। यहाँ के सैकड़ों लोग एक रहस्यमयी गूंज को सुनते हैं। एक हल्की लेकिन लगातार सुनाई देने वाली हमिंग साउंड, जैसे कोई इनविजिबल मशीन चल रही हो। इस आवाज को कहते हैं ताओस हुम। नासा, MIT और कई वैज्ञानिक संस्थाएं वहां गई, माइक्रोफोन लगाए, सेंसिटिव सेंसर, लेकिन आवाज कैद नहीं हुई। कई लोग बोलते हैं ये सेना का सीक्रेट साउंड वेपन हो सकता है, और कुछ लोगों का मानना है ये साइकोलॉजिकल इल्यूशन हो सकता है। लेकिन कई लोगों को सिरदर्द, बेचैनी, नींद ना आना, ये सब कुछ रियल में हुआ था। आज भी ताओस के लोग कहते हैं हम लोग सुनते हैं लेकिन दुनिया मानती नहीं है। ये हुम क्या है? एक इल्यूजन, या कोई गवर्नमेंट एक्सपेरिमेंट, या कोई पृथ्वी के अंदर से चेतावनी? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।